हेलो गाइस, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो आज हम ओला में साउंड टेस्ट करने जा रहे हैं कि स्पीड पे कैसा साउंड आता है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम पहले इसको चेक करते हैं कौन से मोड पे है। डिस्प्ले में गए, डिस्प्ले में जाने के बाद डाउन में आए, डाउन में मूड्स करके है। ओला ने मूड्स करके इसको नाम दिया हुआ है। तो इसमें 3 टाइप्स के साउंड है। एक का नाम बोल्ट है, बोल्ट के नाम से साउंड है। सेकंड वन इक्लिप्स करके है। कुछ इस टाइप से साउंड मिलती है इक्लिप्स में। और थर्ड नाम है विंटेज करके। तो गाइस एक एक मोड करके अभी हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बोल्ट पे जाते हैं। ये वाला मोड अभी हम ट्राई करेंगे बोल्ट का। ठीक है गाइस, हमने साउंड ओपन कर दिया है इसका। ठीक है, और अभी हम इसको अप्लाई कर देते हैं। अभी हमने अप्लाइंग कर दिया है इसको। अभी अप्लाई हो चुका है स्क्रीन पे। अब नॉर्मल स्क्रीन पे हमें शो कर रहा है। जैसे हम थ्रोटल दे रहे हैं तो ये स्क्रीन शो हो रही है। ये देखिए गाइस, अब इसका साउंड सुनिएगा। कुछ इस तरह का साउंड आ रहा है गाइस। अब गाइस इसको अभी हम दूसरे मोड पे लेके जाते हैं, इक्लिप्स पे। तो सेम वही हमें सेटिंग में जाना है, डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में जाने के बाद मूड्स में जाना है। मूड्स में अभी हम इक्लिप्स पे आ जाते हैं। इसको हम अप्लाई कर देते हैं। इक्लिप्स को हमने अप्लाई कर दिया है। और एक बार साउंड और चेक कर लेते हैं इसका। साउंड इक्लिप्स पे फुल है या नहीं है। साउंड सेटिंग में गए अभी हम। मूड साउंड हमारा फुल है अभी। मूड साउंड हमने फुल कर दिया गाइस। अभी हम बैक पे आ गए, होम स्क्रीन पे आ गए हैं। ठीक है गाइस, अभी हम इक्लिप्स मोड पे हैं। कुछ इस तरह का साउंड आ रहा है गाइस। अब हम थर्ड मोड ट्राई करते हैं गाइस। सेम वही हमें सेटिंग में जाना है, डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में जाने के बाद इक्लिप्स मोड में जाना है। और हम विंटेज, जो पुराने वाले स्कूटर की, ये वाला अच्छा लगता है स्क्रीन डायल भी इसका। इसमें कुछ इस टाइप का आता है गाइस, देखिए इस तरह से आता है ये। और अभी हम इसकी आपको साउंड टेस्ट करवाते हैं। इस तरह का साउंड है गाइस। अब हम इसका नाइट मोड में स्क्रीन कैसी दिखाई देती है इन तीनों मोड्स में, चलिए गाइस वो चेक करते हैं। और एक ऑप्शन और है गाइस, अगर आप डायरेक्ट मूड को चेंज करना चाहते हैं, आप सेटिंग में नहीं जाना चाहते, तो इस पर एक लॉन्ग प्रेस करना होता है। लॉन्ग प्रेस किया आपने, आप डायरेक्ट उन मोड्स पे चले गए हैं। आप जिसको अप्लाई करना चाहते हैं, बोल्ट को चाहिए, आप यहाँ पे अप्लाई वाले पे क्लिक कर दीजिए। हम विंटेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। विंटेज हमारा ऑलरेडी है, इसलिए अप्लाई का ऑप्शन नहीं आ रहा है। इक्लिप्स मोड पे भी अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है, आप जैसे देख रहे होंगे। आप डायरेक्ट यहाँ से भी रीच कर सकते हैं। अगर आपको ये साउंड नहीं चाहिए तो आप यहाँ से जस्ट साउंड वाले ऑप्शन को बंद कर दीजिए। तो गाइस चलिए अभी हम देखते हैं नाइट मोड में ये कैसा शो करता है। सबसे पहले हम देखते हैं विंटेज का नाइट मोड। हमने ऑन कर दिया, अभी अप्लाई कर दिया है।
कुछ नाइट मोड में गाइस ये इस तरह का दिखाई देता है, नाइट में बड़ा कूल दिखाई देता है, ये कुछ इस तरह का दिखाई देता है नाइट में। ये नाइट मोड का ऑप्शन है। और अभी हम दूसरे बोल्ट का भी देखते हैं, बोल्ट का कैसा दिखाई देता है नाइट मोड पे। हमने अप्लाई कर दिया नाइट मोड। ये गाइस कुछ ऐसा दिखाई देता है नाइट मोड में, कुछ इस तरह का। और अभी थर्ड हम लेके जाते हैं गाइस, इक्लिप्स का हमारा आई थिंक बचा हुआ है, तो इक्लिप्स भी चेक कर लेते हैं एक बार नाइट मोड में कैसा दिखाई देता है। अप्लाई कर दिया, कुछ इस तरह का नाइट मोड में दिखाई देता है। अगर हम थ्रोटल देते हैं तो इस तरह का दिखाई देता है। तो गाइस कुछ इस तरह का दिखाई देता है ये नाइट मोड पे। और आज के लिए इतना ही गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जब हमारे 1000 किलोमीटर कंप्लीट हो जाएंगे। अभी आप देख रहे होंगे 989 किलोमीटर अभी टोटल रनिंग शो कर रहा है। तो जैसे ही 1000 किलोमीटर कंप्लीट हो जाएगा गाइस, तो उस टाइम पे मिलते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ एंड सब्सक्राइब करें धीरू भाई चैनल को। धन्यवाद गाइस।